السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الله عز وجل في سورة بني إسرائيل، بسم الله الرحمن الرحيم: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وعن أبي بكرة عن أبيه رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر ثلاثا؟ قلنا: بلى يا رسول الله. قال: الإشراك بالله وعقوق الوالدين. وكان متكئا فجلس فقال: ألا وقول الزور وشهادة الزور، ألا وقول الزور وشهادة الزور. رواه البخاري رحمه الله. ہر قسم کی تعریف و توصیف، کبریائی و بڑائی اس وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم سب کو پیدا کیا، جس کے سوا کوئی اور عبادت کا مستحق نہیں، جو علیم بذات الصدور ہے، دلوں کے بھید کو جانتا ہے، ہماری نیتوں کو جانتا ہے، عالم الغیب ہے، آئندہ کیا ہونے والا ہے وہ جانتا ہے، جس اللہ کی قدرت سے کائنات کا ایک ذرہ بھی باہر نہیں ہے، ہر قسم کی تعریف و توصیف رب العالمین کے لائق و زیبا ہے۔ درود و سلام ہو تمام انبیاء کرام پر، خصوصاً نبی آخر الزمان، پیارے نبی، نبی رحمت، رحمت للعالمین، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ دینی ملی بھائیوں، بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، عزیز بچوں، جیسا کہ آپ نے سنا، موضوع ہے والدین کی قدر کرو۔ اس موضوع کے سمجھنے کے لیے زیادہ فکر مندی ہونی چاہیے نوجوانوں کو، اس لیے کہ انہیں ہی والدین کے حقوق کی ادائیگی کی سب سے زیادہ ضرورت ہے۔ تین پیڑھیاں بیک وقت دنیا میں ہوتی ہیں، ایک بچے جو بھی شریعت کے مکلف نہیں ہوتے، ایک جوان آدمی جو شریعت کا پابند ہوتا ہے اور شریعت کے تمام احکام پر چلنا اس کے لیے ضروری ہوتا ہے، اور ایک بوڑھا آدمی جو شریعت کا پابند تو ہوتا ہے لیکن مرض کی وجہ سے، پریشانیوں کی وجہ سے بہت ساری چیزوں میں اسے سہولت مل جاتی ہے، رخصت مل جاتی ہے۔ یہ بڑا المیہ ہے کہ ہماری مسجدوں میں اکثریت بڑی عمر کے لوگوں کی، بوڑھوں کی ہوتی ہے۔ اب جب بات کی جائے والدین کی قدر کرو، تو میں سمجھتا ہوں ان میں سے بڑی تعداد ہے جس کے والدین اس دنیا سے جا چکے ہیں، ان کے لیے اس موضوع میں کیا ہے، وہ کیا قدر کریں گے؟ ان کے ماں باپ تو اس دنیا سے جا چکے ہیں، جو بچے ہیں ابھی بہت چھوٹے ہیں، انہیں ان کی تو تربیت کی ضرورت ہے۔ موضوع ان کے لیے اس ناحیے سے مفید ہے کہ وہ سنیں، سمجھیں، اس پر عمل کریں، لیکن جو اصل اس موضوع کے مخاطب ہیں وہ نوجوان ہیں، جنہیں اللہ تعالیٰ نے مکلف کیا ہے، وہ بالغ ہو چکے ہیں، شریعت کے پابند ہیں۔ ایک بچہ اگر اپنے ماں باپ کی کسی بات میں نافرمانی کرتا ہے تو ابھی وہ شریعت کا پابند نہیں ہے، ٹھیک ہے، اسے بھی سمجھایا جائے گا،
उसे भी बताया जाएगा, उसकी भी तरबियत की जाएगी, लेकिन ये कि वो गुनहगार नहीं होगा, अभी बच्चा है, वो शरीयत का पाबंद, शरीयत का मुकल्लफ वो नहीं है। लेकिन नौजवान जो मुकल्लफ है दीनी भाइयों, वो जो इस मौजू का असल मुखातब होना चाहिए, वही हमारी मजलिस में गायब है। अल्लाह ताला रहम फरमाए हमारे हालतों पर, जो सूरत हाल है इंतहाई तशवीशनाक है, काम करने के तरीक़ों को बदलना चाहिए। हमारे नौजवान आज हमसे इतने दूर हो गए हैं कि जलसों में, कॉन्फ्रेंसों में, जुमा के खुतबात में या इस तरह के दुरूस में कहीं भी आप देखें, सबसे कम हिस्सा इनका होता है, सबसे कम इनका हिस्सा होता है। मैं समझता हूँ 18 साल से लेकर 25 और 30 साल की एज के लोगों का रिशू अगर निकाला जाए, तनासुब निकाला जाए, तो सबसे कम यही लोग मस्जिद में आते हैं। अल्लाह ताला रहम फरमाए, इस्लाह की कोई बेहतर तदबीर हमारे हम उलमा के ज़िम्मेदारों के जहन में डाले कि हम उन्हें भी दीन से जोड़ सकें। दीनी भाइयों, मौजू है वालिदैन की कद्र करो। बताना यह है कि वालिदैन के हुकूक हमारे और आप पर क्या हैं। इसे सुनने के लिए आप ये नियत कर लें कि गरचे हमारे वालिदैन इस दुनिया से जा चुके हों, लेकिन अभी हमारे सामने छोटे बच्चे हैं, हम उन्हें ये चीज़ें सिखाएंगे, उनकी तरबियत करेंगे। अगर बाहयात है माँ बाप, तब तो बहरहाल हम सबसे पहले अपने आप को इसके लिए आमादा करें कि हम उन हुकूक़ की अदायगी करेंगे। कुरान मजीद की जिस आयत के आप हजरात के सामने तिलावत की गई है, सूरह बनी इसराइल की बड़ी मशहूर आयत है, तकरीबन इस मौजू से मुतालिक किसी भी आलम दीन का खिताब हो, ये आयत ज़रूर आती है, इसलिए कि अल्लाह सुबहान तआला ने इस आयत करीमा में अपने हक के फौरन बाद वालिदैन के हक का जिक्र किया। चुनांचे अल्लाह सुबहान तआला ने फरमाया, वक़ज़ा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याह, तुम्हारे रब का ये फैसला है, ये तुम्हारे रब का फैसला है, अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याह, कि तुम ना इबादत करो मगर सिर्फ उसी की, यानी सिर्फ अल्लाह की इबादत होनी चाहिए, ये तुम्हारे रब का ऑर्डर है, ये तुम्हारे रब का फैसला है। वक़ज़ा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याह वबिलवालिदैन इहसाना, दूसरी चीज़ अल्लाह ने बताया कि वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करो, ये तुम्हारे रब का ऑर्डर है। मुफस्सिरीन किराम नस्बत ज़िक्र करते हैं कि अल्लाह सुबहान तआला ने क्यों अपने फ़ौरन बाद वालिदैन के हुकूक का ज़िक्र किया, वालिदैन के साथ हुस्न सलूक का ज़िक्र किया है। एक बात ये कही जाती है कि देखिए, एक इंसान के कई भाई हो सकते हैं, एक इंसान के कई बेटे हो सकते हैं, कई बेटियां हो सकती हैं, कई बीवियां हो सकती हैं, लेकिन माँ एक ही रहती है, हर इंसान की माँ एक ही रहती है, बाप एक ही रहता है। ऐसे ही माबूद हकीकी सिर्फ एक है, सिर्फ अल्लाह सुबहान तआला। तो जैसे माबूद हकीकी सिर्फ अल्लाह है, ऐसे माँ बाप भी सिर्फ एक ही होते हैं। इसलिए अल्लाह सुबहान तआला ने अपने हक के बाद वालिदैन के हक का ज़िक्र किया है कि जैसे अल्लाह एक है, वैसे माँ बाप सबके एक होते हैं। एक बात ये कही जाती है कि अल्लाह सुबहान तआला खालिक हकीकी है, अल्लाह ने पैदा किया, लेकिन अल्लाह ने इंसान की तख्लीक के बाद उस बच्चे को सुपुर्द कर दिया माँ बाप के, वो उसकी तरबियत करते हैं, वो उसकी देखरेख करते हैं, और वो उसके परवरिश में अच्छा रोल अदा करते हैं। इसलिए अल्लाह ने अपने हक के बाद वालिदैन का हक का ज़िक्र किया है। अल्लाह सुबहान तआला ने फरमाया, वक़ज़ा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याह वबिलवालिदैन इहसाना, वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करो। अब वालिदैन के साथ कैसे हुस्न सलूक करना है, आगे अल्लाह ने तफसील से ज़िक्र किया। इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबर अहदुहुमा अव किलाहुमा, तुम्हें वो मिले बुढ़ापे की हालत में, उनमें से कोई एक या दोनों। यहाँ भी मुफस्सिरीन ने एक नुक्ता ज़िक्र किया कि अल्लाह सुबहान तआला ने फरमाया कि बुढ़ापे की हालत में तुम्हें उनमें से कोई एक मिले या दोनों मिले। हम और आप समाज में देखते हैं तो क्या होता है कि दोनों मिलते हैं, किसी की वफ़ात के बाद एक ही बचता है, यानी माँ बाप दोनों मिलते हैं सबको। अम्मा की वफ़ात होगी तो सिर्फ बाप बचा, या बाप की वफ़ात होगी तो सिर्फ माँ बची। लेकिन अल्लाह ने जो कुरान मजीद में जिस अंदाज़ में बयान किया है, वहाँ ये है कि कोई एक मिले या दोनों मिले, जो कि प्रैक्टिकल और मुशाहदे के ख़िलाफ़ मालूम होता है।
खिलाफ है। यानी होता यह है कि दोनों मिलते हैं किसी की वफात के बाद एक, पहले दो का जिक्र फिर एक, ऐसा होता है। लेकिन कुरान में पहले एक का जिक्र आया है फिर दो का जिक्र आया है। तो इसके पीछे नुक्ता ये जिक्र किया जाता है कि माँ बाप जब दोनों बाहयात हों, बिला शुबह हमारी खिदमत के, हमारे हुस्ने सुलूक के मुस्तहिक हैं, उनके हुकूक की अदायगी हमारे ऊपर वाजिब है, लेकिन जब दोनों में से कोई एक बचे तो ज़्यादा हक बन जाता है, तो ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है, तो ज़्यादा खिदमत करने की ज़रूरत है। इसलिए अल्लाह ने पहले एक का जिक्र किया है फिर दो का जिक्र किया। दीनी भाइयों, जो जोड़ा ज़िंदगी का एक अच्छा खासा वक्त साथ में गुजारता है, शादी के बाद से लेकर के बुढ़ापे की उम्र तक साथ में रहना होता है 20, 25, 35, 40 साल का अरसा, इसमें बहुत सारे मौाक़े आते हैं खुशी के, गम के। कभी ऐसा होगा कि घर में खुशहाली है तो शोहर भी खुश है, बीवी भी खुश है। कभी गम का माहौल है तो शोहर भी गमगीन है, बीवी भी गमगीन है। अपने बच्चों को लेकर के बहुत सारी अच्छी यादें होती हैं। ये जोड़ा आपस में अपनी तकलीफ़ें, अपनी परेशानियां, अपनी खुशियां शेयर करता हुआ, गुजारता हुआ ज़िंदगी, अपनी ज़िंदगी का सफ़र तय करता है। अब आज इनमें से एक चला गया तो ये ख़ुद जोड़े के दूसरे फ़र्द के लिए बहुत बड़ी मुसीबत है। यानी बाप चला गया तो माँ के लिए बहुत बड़ी आफत है। अब वो अपनी खुशियाँ जितने शौक़ से, जितनी खुशी से अपने शोहर यानी बच्चों के बाप से, जितनी अच्छाई से, जितने अच्छे तरीके से बयान कर सकती थी, अब किसी और से नहीं बयान कर सकती। बूढ़ी औरत अब अपने दुख जितने अच्छे से वो अपने शोहर से बयान करती थी, बच्चों से बयान नहीं कर सकती। या अपनी खुशियां जैसे वो अपने शोहर से शेयर करती थी, अपने बच्चों से शेयर नहीं कर सकती। बिल्कुल इसके बरक्स बूढ़ा बाप जो अपनी बीवी से बातें कर लेता था, वो बातें वो बहुओं से, बेटों से, घर की बेटियों से नहीं कर सकता। तो ये जोड़ा होता है मियाँ बीवी का ऐसा, जो आपस में एक दूसरे के इतने करीब होते हैं जज्बाती तौर पर कि उनमें से किसी एक की अगर वफात हो जाए तो दूसरा भी आधा हो जाता है। इसलिए माँ बाप में से जब कोई एक बचे तो हमारी और आपकी ज़िम्मेदारी दुगनी हो जाती है, उनकी तरफ तवज्जो का हिस्सा बढ़ना चाहिए। और के घर के अफराद के साथ साथ माँ बाप में से जो एक बचा है, आपके आपके अटेंशन, आपकी तवज्जो उसकी जानिब दुगनी होनी चाहिए, ताकि उसे अपने गए हुए जोड़े का एहसास कम से कम हो सके। दीनी भाइयों, इसलिए कहते हैं कि अल्लाह सुब्हानहु तआला ने पहले एक का जिक्र किया। आगे चलते हैं, अल्लाह ने फरमाया इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबर अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तकुल लहुमा उफ, तो तुम उन्हें उफ भी ना कहो। उफ ये अरबी ज़बान में सबसे छोटा लफ्ज़ है, नागवारी का इजहार करने के लिए सबसे छोटा लफ्ज़ है। उर्दू में या हिंदी में हम अपनी भाषा में जिसे उह कह देते हैं, कोई चीज़ अच्छी ना लगे उह कह दिया, अरबी में ऐसी उफ है। माँ बाप की तरफ से आने वाली परेशानी या उनकी तरफ से पहुँचने वाली किसी तकलीफ़ पर उनके मुँह के सामने, उनकी मौजूदगी में हम अपनी नागवारी का इजहार न करें। वो जिस उम्र में है, यकीनन ये उम्र ऐसी होती है कि बहुत सारी बीमारियों की वजह से, बहुत सारी दर्द की वजह से इंसान के अंदर चिड़चिड़ापन आ जाता है, कुव्वते बर्दाश्त कम हो जाता है, मुमकिन है अक्ल भी उतना काम न करती हो कि क्या सही है क्या बेहतर है। अब उनकी तरफ से परेशानी आने का सिलसिला शुरू हो रहा है, आप अगर उस पर रद्द अमल करते हुए उन्हें टोकेंगे, उन्हें उनकी गलती बताएंगे, उनसे उनकी गलतियों पर या उनसे होने वाली लग्जिशों पर आप अपनी नाराज़गी का इजहार करेंगे तो मज़ीद तकलीफ़ में मुब्तला हो जाएंगे, उन्हें और तकलीफ़ होगी, इसलिए कि वो अब आपके आपकी मदद के, आपकी खिदमत के ज़रूरतमंद हो चुके हैं। तो दीनी भाइयों, अल्लाह सुब्हानहु तआला ने फरमाया फ़ला तकुल लहुमा उफ़, तुम उन्हें उफ़ भी नहीं कह सकते हो। वला तन्हरहुमा, फ़ला तकुल लहुमा उफ़ वला तन्हरहुमा, और तुम उन दोनों को झिड़को नहीं। ये लफ्ज़ कुरान मजीद में एक जगह और आया है। हम और आप कहते हैं अल्लाह सुब्हानहु तआला ने कुरान मजीद में फरमाया व अम्मस्साइल फला तन्हर, साइल को तुम झिड़को नहीं। साइल कौन? मांगने वाला। मांगने वाला जब आए
देना है कुछ दे दीजिए, नहीं देना है प्यार से माजरत कर लीजिए, वो चला जाएगा। लेकिन उसे झिड़क नहीं सकते हो तुम, उसे डांट नहीं सकते हो, उसको भगा नहीं सकते हो। साहिल में और माँ बाप की बुढ़ापे में कई जो कैफियत हो जाती, दोनों में एक निस्बत है। वो निस्बत क्या है? एक मुनासिबत है दोनों में, कि जैसे साहिल को मांगने वाले को ये परवाह नहीं होती है कि आप क्या कर रहे हैं, आप खुशी में हैं या गम में हैं, आप कहीं सफ़र से आ रहे हैं या सफ़र के लिए निकलने वाले हैं, टेंशन में हैं या टेंशन फ्री हैं, कुछ कर रहे हैं या खाली बैठे हुए हैं, उसे कुछ भी परवाह नहीं, तो सोचता भी नहीं आपके बारे में, बस आया सीधी अपनी बात कह दी, जो भी उसको मांगना है फौरन वो कह बैठता है बगैर आपकी परवाह किए हुए कि आप कर क्या रहे। ऐसे शख्स को भी अल्लाह ताला ने मना किया है कि तुम झिड़क नहीं सकते हो। यही लफ्ज़ कुरान मजीद में माँ बाप के लिए यहाँ आया है, फला तकुल लहुमा उफ्फिम वला तनहरहुमा, तुम उन दोनों को झिड़को नहीं। उनकी भी कैफियत कुछ इसी तरह से हो जाती है। मुमकिन है आप किसी बहुत अहम काम में मुब्तला हैं, बहुत अहम काम में बिजी हैं, चेक भर रहे हैं, कुछ हिसाब किताब कर रहे हैं, माँ की आवाज़ आ गई, वो नहीं परवाह करेगी कि आप क्या कर रहे हैं, बिजी हैं। तो अब इसका ये मतलब नहीं कि आप अपनी मशगूलियत बताएं कि मैं कुछ कर रहा हूँ, क्यों चिल्ला रही हूँ, नहीं कह सकते आप। उस उम्र में आपके लिए सबसे बड़ी जिम्मेदारी आपके माँ बाप हैं, आपके सारे काम, आपके अहम से अहम काम, ये सब पीछे चले जाएंगे। इसीलिए दीनी भाइयों, नफली नमाज में अगर बंदा मशगूल है और माँ आवाज़ दे दे तो नमाज तोड़ देनी चाहिए, उस नमाज को तोड़ करके माँ का जवाब दिया जाएगा या बाप का जवाब दिया जाएगा। इसीलिए है कि अल्लाह ताला ने ये हक दिया है, ये मर्तबा दिया है माँ बाप को कि तुम उन्हें झिड़क नहीं सकते हो। किसी किसी सफ़र पे रवाना होने वाले, माँ आ गई, बाप आ गए, कोई अपनी ज़रूरत रख रहा है, तुम ये नहीं कह सकते हो कि दिखाई नहीं देता या तुम देख नहीं रही हो या तुम समझ नहीं रहे हो। हम उनके उस्ताद नहीं बन सकते, जिस उम्र में वो हैं हम उनके उस्ताद नहीं बन सकते। भला थोड़ा सा आदमी एहसास करे तो बात समझ में आती है कि माँ बाप क्या कभी अपनी ज़रूरतों को, कभी अपने अहम कामों को देख करके अपने बच्चों के साथ ऐसा सलूक करते थे। बहुत अहम काम से भी बाप जा रहा हो और 2 साल 2.5 साल का बेटा उंगली पकड़ ले कि अब्बू मैं भी चलूँगा, तो एक बार ज़रूर सोचता है कि क्या ये मुमकिन है कि इसे भी लेके जा चले जाऊँ, एक बार ज़रूर सोचता है। वाकई नामुमकिन सी बात रहती है तभी मना करता है। हमारी भी यही कैफियत होनी चाहिए कि अगर हम मुमकिन हो तो हर हद तक अपने माँ बाप की खिदमत के लिए, उनकी बात मानने के लिए कोशिश करें। अगर नहीं हो सकता है तो प्यार मोहब्बत भरे लहजे में उनसे माजरत करना सीखें कि माजरत कैसे करते हैं, मनाते कैसे हैं, प्यार से अपनी बात रखते कैसे। अल्लाह ने फरमाया, फ़ला तकुल लहुमा उफ़्फ़िं वला तनहरहुमा वक़ुल लहुमा कौलन करीमा, और उन दोनों से बात करो तो कौले करीम होना चाहिए। कौले करीम यानी मोहब्बत भरा अंदाज, प्यारी बात, मीठी बात, ऐसे अल्फाज जिससे उनको तकलीफ़ ना हो, अच्छे अल्फाज में, अच्छे लहजे में उनसे बात करो। वकुल लहुमा कौलन करीमा, तो अल्लाह ने फरमाया फ़ला तकुल लहुमा उफ़्फ़िं वला तनहरहुमा वकुल लहुमा कौलन करीमा वख़्फ़िज़ लहुमा जनाहज़्ज़ुल्लि मिनर रहमा, और तुम अपने रहमत के बाजू उन दोनों पर बिछाए रखो। रहमत के बाजू, बाजू इंसानों के नहीं होते, पर ये इंसानों के नहीं होते, पर तो परिंदों के होते हैं, लेकिन अल्लाह ने यहाँ परिंदों के लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल होता है जनाह, वो लफ्ज़ इंसानों के लिए इस्तेमाल किया। क्यों? जैसे एक परिंदा अपने पर में अपने बच्चों को महफूज कर लेता है, बारिश से उन्हें बचाता है, सर्दी से उन्हें बचाता है, गर्मी से उन्हें बचाता है, कीड़े मकोड़ों से उन्हें बचाता है, वो अपना पर फैला करके उनकी मुकम्मल सेफ्टी का इंतज़ाम कर देता है। ऐसे ही बन जाओ अपने माँ बाप के लिए, ऐसे ही बन जाओ उनके उनकी बीमारी में, उनके इलाज के लिए ऐसे ही बन जाओ, उनके खाने पीने में जो चीज़ें उनकी उनकी ज़रूरत की हैं, जो चीज़ें उन्हें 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 चाहिए, वो सारी चीज़ें उन्हें मुहैया करो, हाजिरी दो उनकी खिदमत में, हाजिरी दो यानी ये कि उनकी खिदमत के लिए हमा वक्त हाजिर रहो। वक्फ़ लहुमा जना अज़ुल्लि मिनर रहमा,
ادب و احترام کے ساتھ ان سے بات کرو. آگے اللہ نے فرمایا وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. اور یہ دعا کرتے رہو کہ میرے رب ان دونوں پر ایسے ہی رحم فرما جیسے ان دونوں نے بچپن میں میری پرورش کی ہے. دینی بھائیو, یہ اس آیت کریمہ میں چند باتیں تھیں. والدین کی فرما برداری کا شریعت میں کیا مقام و مرتبہ ہے اور کتنی بڑی فضیلت ہے. آپ دیکھیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ ای العمل احب الی اللہ, کہ اللہ کے رسول مجھے بتائیے سب سے محبوب عمل اللہ کے نزدیک کون سا ہے. جو ہم نیکیاں کرتے ہیں, نیک اعمال کرتے ہیں, ان میں سب سے زیادہ کون سا عمل اللہ کو پسند ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الصلاۃ علی وقتہا, وقت پر نماز کی ادائیگی, یہ اللہ کو بہت محبوب ہے. دیکھیں اللہ نے اپنا حق بتایا کہ اللہ کا حق یہ اللہ کو بہت پسند ہے کہ وقت پر بندہ نماز پڑھ لے. اس کے بعد صحابی رسول پوچھتے ہیں کہ اس کے بعد کون سا عمل سب سے زیادہ محبوب ہے, تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بر الوالدین, والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو, یہ اللہ تعالیٰ کو بہت محبوب ہے, بہت پسند ہے. ایک حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی رسول کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا انبئکم باکبر الکبائر, میں تم لوگوں کو بڑے انتہائی بڑے گناہ نہ بتا دوں, بڑے گناہوں میں بھی جو سب سے بڑے گناہ ہوتے ہیں, کیا میں تمہیں انتہائی بڑے گناہ نہ بتا دوں؟ تین مرتبہ اللہ کے رسول نے کہا کیا میں تمہیں انتہائی بڑے گناہ نہ بتا دوں, انتہائی بڑے گناہ نہ بتا دوں. صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کو اللہ کے رسول شوق دلاتے تھے اور صحابہ ایسے کہ فوراً پوچھتے تھے, کہتے بلا یا رسول اللہ, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیوں نہیں, اللہ کے رسول ضرور بتائیے. تو اللہ کے رسول بتاتے ہیں الاشراک باللہ, پہلا سب سے خطرناک گناہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا. ومن یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار, کہ جو اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے فقد حرم اللہ علیہ الجنہ, اللہ تعالی نے اس پر جنت کو حرام کر دیا ہے, اس کا ٹھکانہ جہنم. تو دینی بھائیو, یہ سب سے بڑا گناہ ہے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا. پیارے نبی بتاتے ہیں الاشراک باللہ. اس کے بعد دوسرا گناہ اللہ کے رسول بتاتے ہیں وعقوق الوالدین, والدین کی نافرمانی کرنا, والدین کی بات نہ ماننا, والدین کی خدمت نہ کرنا, یہ سارا معنی اس میں موجود ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ایک حدیث میں یہاں تک بتایا کہ اللہ تعالیٰ نظر رحمت سے اس شخص کو دیکھے گا بھی نہیں جو اپنے ماں باپ کا نافرمان ہو, رحم کی نگاہ سے اللہ اسے دیکھے گا بھی نہیں, اس سے بات نہیں کرے گا. اللہ سبحانہ وتعالی اس کے لیے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے جو اپنے ماں باپ کے نافرمان ہوتے. اور بھی بہت ساری حدیثیں اس حوالے سے موجود ہیں. فوائد دیکھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من سرہ ان یبسط لہ فی رزقہ وینسأ لہ فی اثرہ فلیصل رحمہ, جو چاہے کہ مال میں بڑھوتری ہو, عمر میں برکت ہو, تو رشتے جوڑے, اور رشتہ داروں میں سب سے بڑا رشتہ ماں باپ کا رشتہ ہوتا ہے, سب سے اہم رشتہ ماں باپ کا رشتہ ہوتا ہے. تو دینی بھائیو, حدیثیں بہت ہیں جو اللہ تعالیٰ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جن حدیثوں میں رغبت دلائی ہے کہ والدین کی خدمت کرو, والدین کے حقوق کو سمجھو, والدین کے لیے قربانیاں پیش کرو, بہت ساری رغبت پر مبنی بہت ساری حدیثیں موجود ہیں. بہت ساری حدیثوں میں ڈرایا گیا ہے کہ یہ اتنا قبیح, اتنا خطرناک گناہ ہے کہ اس کی وجہ سے بندہ جہنم میں جا سکتا ہے. تو دینی بھائیو, یہ ان حدیثوں اور ان آیتوں کا خلاصہ یہ نکلا کہ والدین کے تعلق سے ہمیں بہت ہی حساس ہونا چاہیے, ان کے حقوق کی ادائیگی کے لیے ہمیں کوشاں رہنا چاہیے. اچھا, کیا وجہ ہے کہ لوگ ماں باپ کے نافرمان ہوتے ہیں, اس کے پیچھے وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ اس حوالے سے علماء نے کچھ باتیں ذکر کی ہیں, جن میں سے میں چند ایک آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں, اس امید سے کہ اللہ تعالی ہمیں ان باتوں کو سمجھنے کے بعد اللہ تعالی ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دینی بھائیو, پہلی چیز علماء نے ذکر کی ہے الجہل, لا علمی, پتہ ہی نہ ہو.
والدین کا کیا مقام و مرتبہ ہے ایک ایسے بچے کو جس کے سامنے کبھی والدین سے متعلق کوئی آیت نہ آئی ہو، کوئی حدیث نہ آئی ہو، کوئی واقعہ نہ آیا ہو، سیرت کے تعلق سے یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے زندگی سے کوئی اس کے سامنے کوئی واقعہ نہ آیا ہو، تو دینی بھائیو اس بچے کے دل میں ماں باپ کی کیا عظمت بیٹھے گی؟ وہ کیا جانے گا کہ ماں باپ کی عظمت کیا ہے، ماں باپ کے نافرمانی کا وبال کیا ہے، ماں باپ کی خدمت کا فائدہ کیا نہیں معلوم رہے گا اسے. تو ایک سبب ہے جہل. لوگوں نے تعلیم کا نظام جو بنا رکھا ہے بچپن سے ہی نرسری سے ہی اٹھا کر بچے کو ڈال دیا انگلش میڈیم سے، پوری 12ویں تک کی پڑھائی یا اس کے آگے گریجویشن تک کی پڑھائی، اس میں کہیں قرآن حدیث سے کوئی ملاقات نہیں. گھر کا نظام ایسا ہے کہ نماز کے لیے تو کوئی اہتمام ہی نہیں ہے، بس زیادہ سے زیادہ رمضان میں آ جاتے ہیں مسجد میں، چھت پر ٹیرس پر شور شرابہ کر لیتے ہیں، چلے جاتے ہیں. ہمارے بچے ایسے ہی بڑے ہو رہے ہیں، ایسے ہی بڑے ہو رہے ہیں. حلقات میں جو دروس ہوتے ہیں ان میں دیکھ لیں کتنے بچے بیٹھتے ہیں. تو جب وہ انہوں نے دین سیکھا ہی نہیں ہے تو ان کے دل میں کیا عظمت پیدا ہوگی؟ پہلا سبب جہل، لا علمی. اس کی وجہ سے پھر انہیں جو سمجھ میں آتا ہے وہ کرتے ہیں. جو بچے دین سے جڑے ہوئے ہیں، دینی حلقوں میں بیٹھتے ہیں، انہیں پتہ ہوتا ہے کہ اف بھی نہیں کہہ سکتے، جھڑک نہیں سکتے. ان کے سامنے ہمیشہ ادب و احترام سے رہنا، وہ سنتے ہیں سمجھتے ہیں تو پھر اللہ سے ڈرتے بھی ہیں. جب کبھی ان کی آواز بلند ہونا چاہتی ہے تو انہیں فوراً یاد آ جاتا ہے کہ نہیں، اللہ نے منع کیا ہے کہ ہم اف بھی نہیں کہہ سکتے. لیکن جن کے کانوں سے یہ باتیں نہ ٹکرائی ہوں، جسے کبھی سابقہ ہی نہ پڑا ہو، تو اس سے نافرمانی تو ہوگی. شیطان تو ہمیشہ لگا ہوا ہے، بہکائے بھڑکائے، اس کی تو پوری کوشش لگی ہوئی. ہم اپنی ذمہ داری نہ ادا کریں تو ایسا نہیں کہ شیطان بھی نہیں ادا کرے گا. شیطان اپنے مشن میں بہت پکا ہے، بہت مخلص ہے، بہکانے میں بھڑکانے میں دن رات ایک کیے ہوئے ہے. ہم نے اپنے بچوں کو چھوڑ دیا کہ جیسے چاہے ویسے پل جائیں، تو دینی بھائی اس کا وبال تو آئے گا ہی. یہ پہلی چیز. دوسری چیز کہ ہمارے بچے ہمارے افعال میں اور ہمارے اقوال میں تضاد دیکھتے. تضاد مطلب ابو کہتے کچھ اور ہیں کرتے کچھ اور ہیں، امی کہتی کچھ اور ہے کرتی کچھ اور ہے. تو وہ جب ٹکراؤ دیکھتے ہیں تو ان کی نگاہوں میں ماں باپ کی باتوں کی وقاعت ختم ہو جاتی، بے حیثیت ہو جاتی ان کی باتیں. جب ایک مرتبہ ماں باپ کی باتیں بے حیثیت ہو جائیں تو اور کون تربیت کرے گا، کس کی باتیں وہ قبول کریں گے؟ ایک باپ کہتا ہے کہ حافظ جی میرے بیٹے کو سمجھائیے، وہ سگریٹ پینے لگا ہے، صرف 12 سال کا ہے، سگریٹ پیتا ہے، تمباکو کھاتا ہے، مجھے ٹینشن ہو رہا ہے کہ وہ بڑا ہوگا تو اسے کینسر نہ ہو جائے. انتہائی خطرناک برا بیماریوں میں آدمی مبتلا ہوتا ہے ان چیزوں کے استعمال میں، تو مجھے فکر ہو رہی ہے. تو یہ بات جب وہ کہہ رہا ہوتا ہے تو اس کے منہ میں بھی اتنی گنجائش نہیں رہتی ہے کہ وہ اچھے سے بات کر سکے، خود منہ میں بھرا ہوا ہے، گٹکا گوبا جو بھی کھا رہا ہے منہ اس کا بھرا ہوا ہے، اور شکایت کر رہا حافظ جی سے کہ میرے بچے کو سمجھا دیجیے یہ چیزیں نہ کھائے. تو یہ ہے تناقض. جس چیز سے بیٹے کو روک رہے ہو، بیٹا دیکھ رہا میرا باپ تو اس پر مکمل کاربند ہے، جس چیز سے منع کر رہے ہو بیٹا دیکھ رہا ہے کہ نہیں اگر یہ بری چیز ہوتی تو ابو کیوں کرتے. تو ایسے ماحول کے اندر بچے ماں باپ کے نافرمان بن جاتے ہیں اور نافرمانی کا سبب خود ماں باپ ہوتے ہیں. دینی بھائیو اگلی چیز جو علماء نے ذکر کی ہے وہ یہ کہ بچوں کے درمیان فرق کرنا. دو بیٹے ہیں، تین بیٹے، چار بیٹے، ان میں آپ فرق کرنے لگے، بڑے بیٹے کو زیادہ محبت ہے، چھوٹے بیٹے کی طرف کوئی توجہ نہیں، یا چھوٹے سے زیادہ لاڈ پیار ہے، بڑے کی طرف کوئی توجہ نہیں، یا کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ایسی کوئی بات نہیں رہتی، ماں باپ سب کو یکساں جانتے ہیں، لیکن بچے کے ذہن میں یہ خیال آتا ہے، یہ بدگمانی اسے پیدا ہوتی ہے کہ مجھے زیادہ مجھے کم مانتے ہیں اور دوسرے والے بیٹے کو زیادہ مانتے ہیں، میرے بھائی کی طرف زیادہ توجہ ہے. دینی بھائیو یہ بھی ایک سبب بنتا ہے کہ پھر بچے کے اندر اپنے ماں باپ کے لیے بغاوت پیدا ہوتی ہے اور ماں باپ کے تعلق سے وہ جری اور ہمت والا ہو جاتا ہے کہ جو بھی کہیں گے، جو بھی حکم دیں گے، مجھے کسی کی کوئی پرواہ نہیں ہے. جب ایک مرتبہ بچے کے اندر یہ صفت آ جائے تو وہ آہستہ آہستہ ماں باپ کا مکمل نافرمان بن جاتا ہے. دیکھیں اپنے بچوں کی نفسیات کا، ان کے بدلتے فکر اور خیال کا ہم مطالعہ کریں، سمجھیں کہ وہ کس طرح سے جواب دیتا ہے، ہماری بات غور سے سنتا ہے یا نہیں سنتا ہے. ابھی مرض کنٹرول میں کرنے لائق ہے، جب دیکھیں وہ آپ کی چھوٹی چھوٹی باتوں کو نظر انداز کرنے لگا ہے تو سیریس ہو جائیں.
और उसे समझाएं, वरना एक मर्तबा हाथ से निकल गया तो फिर बुढ़ापे में वो आपकी बात नहीं मानेगा। या ये कहिए कि बड़े होकर के जब उसकी ताकत आ जाए, उसे ताकत व कुव्वत मजीद उसकी ताकत व कुव्वत बढ़ जाएगी, उसे उसके पास एक एक हट्टा कट्टा वो नौजवान की शक्ल में आ जाएगा तो और मुश्किल बढ़ जाएगी। फिर ऐसे हालत में उसे कंट्रोल करना इंतहाई ख़तरनाक हो जाएगा। दीनी भाई ऐसे ही एक चीज़ ये है जो माँ बाप के साथ उसने सलूक करने में रुकावट बनती है कि हमारे तर्ज ज़िंदगी बदल रही है, गैर महसूस तरीके से हमारा रहन सहन तब्दील हो रहा है। रहन सहन तब्दील कैसे हो रहा है कि देखिए आज हर आदमी समझता है कि अच्छी तालीम और तरबियत देना बच्चों को ज़रूरी है, इसलिए अपने बच्चों को लेकर के ऐसे शहर में ऐसी जगह पर हर आदमी रहना चाहता है जहां बच्चों की तालीम और तरबियत की बेहतर से बेहतर सहूलतें हों। फिर वो आदमी भूल गया कि उसके माँ बाप कहाँ हैं, उसके माँ बाप देहात में हैं, गाँव में हैं, किस मुसीबत में है, किस परेशानी में है। आदमी उसे नहीं देख रहा है, अपने बच्चों के भविष्य के लिए, अपने बच्चों के बेहतर मुस्तकबिल के लिए वो कोशा है, और अपने माँ बाप जिन्होंने उसके लिए कभी कुछ किया था उसे वो फरामोश कर रहा है। आज आदमी बड़े धड़ल्ले से कह देता है कि गांव में इतनी सहूलतें कहाँ हैं। बिलाशुबा इसमें कोई शक नहीं कि गाँव में हमेशा से ही शहरों के मुकाबले कम सहूलतें रही हैं, ये कोई नई बात नहीं है। लेकिन वक्त होता है हर काम का, हर सहूलत के अपनाने का, हर मशगूलियत के तय करने का एक टाइम पीरियड होता है। दीनी भाइयों, अल्लाह सुब्हानहु तआला ने माँ बाप की शक्ल में जो नेमतें हमें दी हैं, इस दुनिया से जाने के बाद आप आज़ाद हैं, उनके इस दुनिया से रुख्सत होने के बाद आप आज़ाद हैं, आप जिस तरह से चाहें, जितनी आज़ादी के साथ चाहें ज़िंदगी गुजारें, लेकिन जब तक वो बाहयात है आप ये समझें कि आपकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है कि आप उनकी खिदमत करें। देखिए एक माँ कैसे कुर्बानी देती है, उसके पेट में जब एक बच्चा हमल की शक्ल में होता है और डॉक्टर ये कह दे कि आपको फलां चीज़ से, यानी फलां चीज़ के खाने से, आइसक्रीम खाने से, खटाई खाने से, या कोई तीखी चीज़ खाने से, कोई नमकीन चीज़ खाने से आपके बच्चे को नुकसान हो सकता है, नुकसान हो सकता है, पक्की बात नहीं, सिर्फ वो शंका जाहिर कर दे, सिर्फ शुबहा जाहिर कर दे, तो माँ वो होती है जो पूरे 9 महीने तक उस चीज़ को हाथ भी नहीं हाथ लगाती कि इससे मेरे बच्चे को तकलीफ़ होगी। उसके पास भी सहूलतें थी, उसके पास भी मौके थे अच्छी से अच्छी चीज़ें खाए, लेकिन वो कुर्बानी देती है, वो कुर्बानी देती है। एक बच्चे के लिए 9 महीना कुर्बानी दे, 4 महीने कुर्बानी दे, 5-6 महीने कुर्बानी दे, और दीनी भाई जिसके 6 बच्चे 7 बच्चे हों तो कई साल हो जाते हैं कुर्बानी के, लेकिन इतने सारे बच्चे मिल करके उस एक माँ बाप के लिए कुर्बानी देने के लिए तैयार नहीं रहते। ये बहुत बड़ी बेवफाई है वालिदैन के साथ, ये बहुत बड़ी बेवफाई है। और याद रखें इस बात को कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये ऐसा गुनाह है कि इसकी सज़ा इसी दुनिया में मिलती है। ये ऐसा गुनाह है, एक तो जुल्म, जुल्म के बारे में अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जुल्म ऐसा गुनाह है कि इसकी सज़ा दुनिया में मिलती है। ऐसे ही माँ बाप की नाफरमानी करना, उनके साथ बदसलूकी करना, उनका ख्याल न रखना, ये ऐसा गुनाह है कि इसकी सज़ा इसी दुनिया में मिलती है। तो दीनी भाइयों, हमारे तर्ज ज़िंदगी के अंदर ऐसी तब्दीली नहीं आनी चाहिए कि फिर हमारे माँ बाप हमसे बिछड़ जाएं, या हमारे माँ बाप हमारे बगैर रात के अंधेरे के अंदर जोड़ों के दर्द से कराहें और हम एसी में पैर फैलाकर सो रहे हों। ऐसी ज़िंदगी अलविदा कह दें। ऐसी ज़िंदगी से बेहतर है कि आप अपने माँ बाप के साथ वहीं रहें जहाँ उनको सुकून हो, जहाँ उनको आराम हो। और बिलाशुबा सलफ़ में ऐसे बहुत से लोग गुजरे हैं जिन्होंने अपनी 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 खुशहाल ज़िंदगी को कुर्बान किया है अपने माँ बाप के आराम के लिए। जैसे माँ बाप अपने आराम को कुर्बान करते हैं अपने बच्चों के आराम के लिए, फ़र्ज़ बनता है बच्चों का कि वो भी अपना आराम, अपना चैन और सुकून कुर्बान करें अपने वालिदैन के खातिर। तो दीनी भाइयों, एक सबब ये भी है। इसी तरीके से बच्चों के नाफरमान बनने की एक वजह यह है कि बसा औकात पेरेंट्स से, वालिदैन से गलती होती है कि वो अपने बच्चों के अंदर मौजूद अच्छाइयों पर उनकी हौसला अफजाई नहीं करते, एक जैसे सारे बच्चों को देखते हैं, बच्चों के अंदर जो खूबियां हैं उसे समझने की कोशिश नहीं करते। एक अच्छा बच्चा जो पूरी सच्चाई के साथ रहता है, पूरे अखलाक के साथ रहता है, अच्छे बर्ताव करता है, उसकी हौसला अफजाई होनी चाहिए ताकि उसमें वो खूबियाँ बाकी रहें और उन खूबियों को वो समझे कि अल्लाह ताला ने मुझे खूबियाँ दी तो मुझे इसे बढ़ाना चाहिए और इसे हमेशा अपने पास रखना चाहिए। जो लोग सारे बच्चों के साथ बिल्कुल एक जैसा बर्ताव करते हैं, एक जैसा बर्ताव ये कि उनकी नज़र में जो बुरा है, जो बुरे काम करता है,
उसको भी कुछ नहीं कहते और जो अच्छा काम करता है उसे भी कुछ नहीं कहते। ऐसे लोग अपने बच्चों के अंदर मौजूद अच्छी अच्छी खूबियों को भी ज़ाया कर देते हैं, और फिर बच्चे की सही मौके पर अगर हौसला अफजाई ना की जाए तो फिर आहिस्ता आहिस्ता वो भी शैतान के नरगे में चले जाता है, इल्ला ये कि अल्लाह ताला किसी को बचा ले। तो ये चंद असबाब हैं जिसकी वजह से बच्चे नाफरमान हो जाते हैं या ये कि वो अपने माँ बाप की खिदमत नहीं कर पाते। दीनी भाइयों, अब आइए अखीर के अंदर हम ये जाने कि अल्लाह सुबहान तआला ने, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान किस तरीके से हमें तालीम दी है कि हम अपने माँ बाप की खिदमत करें, इस नीयत के साथ कि हमारे माँ बाप अगर बाहयात हैं तो हम इंशाअल्लाह उनकी खिदमत करेंगे, और इस नीयत के साथ भी कि अगर हमारे माँ बाप बाहयात नहीं हैं, हमारे घर में जो पोते हैं, नवासे हैं, छोटे बच्चे हैं, हम उन्हें ये चीज़ें सिखाएंगे, उनकी तरबियत करेंगे ताकि उनके माँ बाप को आराम पहुँच सके। दीनी भाई, इनमें सबसे पहली चीज़ जो हर किसी के जहन में होनी चाहिए वो ये कि माँ बाप की फर्माबरदारी करना सीखें, उनकी बातों को काटना नहीं। बाप ने कोई बात कही, माँ ने कोई बात कही, तो आप पूरी कोशिश करें उस पर अमल करने की। माँ बाप को तजर्बा होता है, उम्र का तजर्बा होता है, वो मुखलिस होते हैं, उनके यहाँ इखलास होता है, वो आपके हक़ में कोई भी बात आपके हक़ में ऐसी नहीं कहेंगे जिससे आपको नुकसान पहुँच जाए, ऐसी कोई बात माँ बाप नहीं कह सकते। हाँ, ये मुमकिन है कि वो पढ़े लिखे ना हों, वो उनको इतनी समझ ना हो, इसलिए कोई बात ऐसी कहते हों जो बज़ाहिर आपको लगती हो कि इसमें मेरा नुकसान है, तो आप कन्वेंस करें, आप उस पर डिस्कस करें, आप उसे समझाएं अपने माँ बाप से कि बात ऐसी नहीं, बात ऐसी है। लेकिन ये कि जो कोई बात समझ में आती हो कि बाप ऐसा कह रहा है करने के लिए या माँ ऐसा कह रही करने के लिए, उसके बावजूद आप उसे नकारते हों ये समझते हुए भी कि इसमें मेरा फ़ायदा है, तो ये समझ लें कि आपका नुकसान होना ही होना है, आपका नुकसान उसमें होना ही होना है। बेटे की जिम्मेदारी बनती है कि अपने बाप के कामकाज में हाथ बटाए, अपने बाप के कामकाज में हाथ बटाए। एक तो ये है कि बिज़नेस वगैरह जो है, यानी उसके अंदर अगर वो इन्वॉल्व होना चाहता है, बाप चाहता है कि मेरा बेटा मेरा साथ दे और उसमें पूरे घर की भलाई हो, तो इन्वॉल्व होना चाहिए, बाप का सपोर्ट करना चाहिए। लेकिन अगर ऐसे अंडरस्टैंडिंग होती कि ठीक है बेटा कुछ और बिजनेस करे, वो वहाँ से कमाए, बाप कुछ और करे, तो कोई इसमें कबाहत की बात नहीं है। बेटियों को चाहिए कि अपने माँ का हाथ बटाएं, अपनी माँ का हाथ बटाएं किचन के कामों में, घरेलू कामकाज में। इन चीज़ों से माँ बाप को खुशी होती है, उन्हें दिल का सुकून मिलता है, वही समझते हैं कि मेरे कल के लगाए हुए पौधे आज फल दे रहे हैं। तो दीनी भाइयों, ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। ऐसे ही हमें चाहिए कि हम अपने माँ बाप की तकजीब ना करें, यानी बाप कोई बात कह रहा है, माँ कोई बात कह रही है, तो हम उन्हें झूठा साबित करने की कतन कोशिश ना करें, उन्हें हम झुटलाएं नहीं। हाँ, अगर उनसे चूक हो रही है, उनसे भूल हो रही है, उनकी याददाश्त साथ नहीं दे रही है, तो अच्छे से प्यारे लहजे के अंदर हम उस पर डिस्कस कर सकते हैं, बता सकते हैं कि नहीं ऐसा नहीं, ऐसा है। लेकिन ये कि उसमें भी इसका ख्याल रखें कि अड़े नहीं, अगर बाप कोई बात बरवक्त नहीं मान रहा है या माँ कोई बात बरवक्त नहीं मान रही है, चाहे भूल गई हैं, चाहे गलतफहमी हो रही है, तो आप अड़ करके सख्ती से उन्हें समझाएंगे नहीं, छोड़ दें मामले को, बाद में उनसे बात करेंगे उस मौजू पर। दीनी भाई, इसी तरीके से उनके किसी हुक्म पर खुशी का इजहार किया जाए, कोई काम करने के लिए कहें तो बजाय मुंह बिसोरने के, मुंह बनाने के, उनके सामने आप खुशी का इजहार करें, ताकि उन्हें कभी कोई हुक्म देते हुए तरद्दुद ना हो, उनके दिल में ये ख्याल ना आए कि पता नहीं बात मानेगा कि नहीं मानेगा। इस चीज़ से अपने माँ बाप को आज़ाद करें कि तरद्दुद में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, सुबह शाम रात 24 घंटे आप जब चाहे मुझे जिस खिदमत के लिए बुलाना चाहें बुला सकते हैं। इतना फ्रीडम दे अपने माँ बाप को ताकि उन्हें खुशगवार माहौल में ज़िंदगी गुजारने का मौका मिले। कोशिश करें कि अपने माँ बाप को अपने साथ रखें, कोशिश करें कि अपने माँ बाप को अपने साथ रखें। आज का नौजवान ये भी सोचता है कि वन बेडरूम हॉल किचन मिल जाए कहीं। वन बेडरूम मतलब मियाँ बीवी के लिए, हाल मेहमानों के लिए, किचन खाना वाना बनाने के लिए, ये भी अजीब थिंकिंग है। जैसे आप अपने बच्चों के लिए सोचते हैं कि रहने का इंतज़ाम हो, उससे पहले आपको सोचना चाहिए मेरे माँ बाप कहाँ रहेंगे, उससे पहले ये ख्याल आना चाहिए कि मेरे जो घर बना रहा हूँ उसमें मेरे माँ बाप का कौन सा कमरा है, इसलिए कि वो आपकी जिम्मेदारी है। दीनी भाइयों, अगर थिंकिंग अच्छी हो,
सोच अच्छी हो तो अल्लाह ताला राहें निकलता है। जो अल्लाह सुबहानु ताला आपको वो घर देता है जिसमें आप बीवी बच्चों के साथ रहते हैं, अल्लाह ताला से मांगे तो अल्लाह ताला वो घर भी देगा जिसमें आपके माँ बाप के लिए अलग से कमरे होगा, जिसमें आपके माँ बाप के रहने के लिए अलग से बंदोबस्त होगा। इसकी भी कोशिश करें कि माँ बाप को अपने साथ में रखें ताकि हत्तल इम्कान उनकी खिदमत कर सकें। ऐसे ही उनके उनके खिदमत का एक तरीका ये भी है कि आप जिन कामों में मसरूफ हों, वो जिन कामों में मशगूल हों आप देख रहे हैं, तो कोशिश करें कि उन्हें रोक करके आप वो काम खुद ले लें कि मैं ये काम करता हूँ। मिसाल के तौर पर एक बच्ची देखती है कि माँ आटा गूंद रही, तो मना करे वो कि अम्मी आप रहने दीजिए मैं गूंद देती हूँ। वो देखे कि माँ रोटी बना रही, वो मना करना चाहिए, उसका अखलाकी फ़र्ज़ बनता है। ये हमें अपने बच्चियों को तरबियत देनी चाहिए कि उनसे कह करके कि आप रहने दीजिए मैं ये काम करती हूँ, इस तरह से बच्चियों की तरबियत की जाए। बच्चों की तरबियत बाप को देख रहा, बाप बाइक धुल रहा है या बाप कार धुल रहा है, बाप गाड़ी साफ कर रहा है, तो बेटा अगर बाअखलाक है तो उसे चाहिए कि वो खुद रोके कि नहीं ये काम आप ना करें मैं कर देता हूँ। इसी तरीके से बहुत सारे रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो काम है उनमें खुद से आगे बढ़ करके, जो लोग इंतज़ार करते हैं कि जब कहेंगे तब करूँगा, वो हकीकत में माँ बाप के साथ हुस्ने सलूक नहीं कर रहे। हुस्ने सलूक तो ये है कि देखें माँ माँ ने इतनी मोहब्बत से पाला कि वो अंदाज़ा लगाती थी कि इस वक्त बेटे को ज़रूरत किस चीज़ की, अंदाज़ा लगाती थी। हमें भी इस कैफियत में जाना चाहिए कि हम समझें कि इस वक्त 8 बजे या 7 बजे बाप को कौन सी दवाई देनी होती है, 9 बजे क्या करते हैं, 7 बजे क्या करते हैं, पूरा टाइम टेबल हमारे जहन में होना चाहिए। तब तो हम बेहतर और खूब बेहतर तरीके से माँ बाप के साथ अच्छा बर्ताव कर सकते हैं। लेकिन अगर गफलत में रहेंगे तो इस हकूक़ की अदायगी हमसे नहीं हो पाएगी। दीनी भाइयों, ऐसे ही कभी भी गलती से भी अपने माँ बाप पर एहसान न जताएँ। आप कितने भी एहसानात कर लें, अपने माँ बाप से बढ़ करके एहसान नहीं कर सकते। बहुत से लोग जज्बात में आकर के, टेंशन में आके, गम में आके, फिक्र में आकर के वो गिनवाने लगते हैं कि कितने हज़ार की दवाइयाँ ला चुका हूँ, कितने सालों से इलाज करा रहा हूँ। बिल्कुल नहीं, सरासर ये बहुत बड़ी हिमाकत है। अपनी नेकियां ज़ाया करना है। आप किसी पराए पर भी कुछ रुपये खर्च करके अगर उसे एहसान जता देते हैं, अल्लाह ताला बर्बाद कर देता है, उस पर कोई अजर व सवाब नहीं देता। फिर ये तो अपने माँ बाप हैं जिन्होंने खुद बहुत पहले तुम पर बहुत कुछ खर्च किया है। आज अगर वो ज़रूरतमंद हैं, आप उन पर खर्च कर रहे हो, तो एहसान जताने का हक आपको कतान नहीं है, इससे उनको तकलीफ होगी। ऐसे ही दीनी भाइयों, ये भी ज़रूरी है कि ख्याल रखा जाए कि उनके सामने लड़ाई भिड़ाई ना की जाए। कभी ऐसा होता है माँ बैठी है, बाप बैठा है, और बच्चे आपस में किसी मैटर को लेकर के, किसी मसले को लेकर के उलझ जाते हैं। माँ बाप देखते हैं कि मेरे बच्चों में आपस में एक दूसरे के दिलों के में नफ़रतें मौजूद हैं। माँ बाप देखते हैं कि मेरे बच्चों में आपस में एक दूसरे के तहीं कोई मोहब्बत नहीं है, कोई रहम दिली नहीं है। इससे उनके जज्बात को ठेस पहुँचती है। हर माँ बाप यही चाहता है कि उसके बच्चे मिलजुल कर रहें। ठीक है, किसी वजह से अगर आपस में नहीं बनती और अलहदा कारोबार करना चाहते हैं, अलहदा कमरे में, अलहदा घर में रहना चाहते हैं, रहें अगर ये चीज़ नागुजीर हो जाए तो। लेकिन ये कि आप अपने माँ बाप के ये मैसेज दें, ये पैगाम दें कि हमारे दिलों में कोई नफ़रतें नहीं हैं, हम सब एक हैं। जैसे आपने बचपन में हमें एक साथ पाला था, आज भी हम एक हैं। इस यूनिटी, इस इत्तेहाद को देख करके माँ बाप को जो खुशी होती है उसका अंदाज़ा आप नहीं लगा सकते। और जब देखते हैं कि बच्चों में टकराव है, बच्चों में आपस में इख्तिलाफ़ है, बच्चों में आपस में नफ़रतें हैं, तो दीनी भाइयों भले वो ज़बान से ना कहें लेकिन उन्हें बहुत तकलीफ़ होती है, उन्हें बहुत रंज होता है, उन्हें बहुत गम होता है। वो तो अल्लाह ताला उन्हें ऐसा कलेजा देता है कि वो मुस्कुरा करके रहते हैं और उस गम का इजहार भी नहीं करते। लेकिन दीनी भाइयों, ज़रूरत है कि इस तरफ भी तवज्जो दी जाए। ऐसे ही कभी भी माँ बाप में से जो भी आवाज़ दे, जो भी पुकारे, आप फौरन उस हाजिरी उस पुकार पर लब्बैक कहें। ठीक है, आप बर वक्त नहीं जा सकते तो ये भी कह दे, माँ ने आवाज़ दी, फौरन कहें हाँ अम्मी आया, बाप ने आवाज़ दी हाँ अबू आया। ये अलग बात है कि आप उसके बाद कह दें कि 5 मिनट में, 6 मिनट में, लेकिन हाँ कहना ज़रूरी है। आप अब मौजूद हैं तो आप लब्बैक ज़रूर कह दें ताकि उनकी पुकार बार बार ना हो, वो बार बार ना पुकारें, बार बार परेशान ना हो। ये भी उनके साथ हुस्न अदब का एक तरीका है। इसी तरीके से दीनी भाइयों, बाज़ घरों के अंदर ऐसा होता है कि माँ बाप में आपस में लड़ाई हो जाती, बच्चे नहीं समझ पाते कि ऐसे जगह, ऐसे मौके पर हमें क्या करना चाहिए। कुछ जज्बाती किस्म के बच्चे या तो बाप की तरफ हो जाते हैं या माँ की तरफ हो जाते हैं, लड़ाई और बढ़ती है। वहाँ बच्चों की जिम्मेदारी है कि माँ बाप को एक करें। उन्होंने 30 साल, 35 साल, 40 साल एक साथ गुजारा है,
अब बुढ़ापे के आलम में जब ये किसी किसी मसले को लेकर के वो लड़ जाते हैं, झगड़ जाते हैं, तो हमारी और आपकी जिम्मेदारी ये बनती है, बच्चों की जिम्मेदारी ये बनती है कि उन्हें समझाएं, उन्हें आपस में एक करने की कोशिश करें, उन्हें लड़ा करके आप उनके दिलों में नफ़रतें ना बढ़ाएं। उनका हुस्ने खात्मा ये है कि वो आपस में एक दूसरे के ताल्लुक से जिस तरीके से जवानी में गम गुसार थे, रहम दिल थे, ऐसे बुढ़ापे में भी रहें। कतान बिल्कुल ये चीज़ गैर मुनासिब है कि किसी एक की साइड लेकर के या किसी एक की तरफ होकर के दूसरे को लान तान किया जाए, दूसरे को भुला भला कहा जाए। वहाँ बच्चों की जिम्मेदारी ये है कि हत्तल इम्कान कोशिश करें कि माँ बाप में सुलह करा दें और माँ बाप की लड़ाई को ख़त्म करें। ऐसे ही दीनी भाइयों, मुमकिन है और मुशाहदे में भी है कि लाइल्मी की वजह से, कम पढ़े लिखे होने की वजह से अमल में कोताही होती है। बच्चे नेक हो जाते हैं लेकिन माँ बाप नेक नहीं रहते। अब नेक बच्चे देखते हैं कि हमारे माँ बाप में बहुत सारी कमियां हैं, नमाज को लेकर गफलत है, कुछ आदतें ऐसी हैं जो शरीयत के ख़िलाफ़ हैं, तो क्या किया जाए। वहाँ भी आप अपने माँ बाप के साथ बेहतर सलूक करें, और बेहतर सलूक का मतलब ये है कि आप उन्हें समझाएं, जो शरीयत से दूरी है, दीन से दूरी है, आप उन्हें करीब करने की कोशिश करें। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपनी वालिदा से बहुत मोहब्बत करते थे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में रोते हुए आते हैं और कहते हैं, अल्लाह के रसूल दुआ कर दीजिए मेरी माँ इस्लाम कबूल कर ले, मेरी वालिदा इस्लाम कबूल कर ले, आप दुआ कीजिए। क्या करती थी उनकी वालिदा? उनकी वालिदा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुरा भला कहती थी। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बेइंतहा मोहब्बत करते थे प्यारे नबी से, लेकिन फिर अपनी माँ से जब उनके बारे में ये सब सुनते थे तो कबीदा खातिर हो जाते थे, तकलीफ़ महसूस करते थे। तो आखिर कहते हैं, अल्लाह के रसूल मेरे माँ के लिए दुआ कर दीजिए, अल्लाह ताला उन्हें हिदायत दे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करते हैं, दुआ कबूल होती है और अल्लाह ताला इस्लाम की तौफीक दे देता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हों की वालिदा इस्लाम कबूल कर लेती हैं। तो दीनी भाई, अपने माँ बाप की दीनी तरक्की के लिए, दीनी रग़बत के लिए, दीन पर अमल के लिए, इसके लिए भी हमें कोशिशें करना चाहिए। ये भी माँ बाप के साथ हुस्ने सुलूक है। ऐसे ही हमें चाहिए कि हम जब तक होश व हवास हमारा रहे, हम अपने माँ बाप के लिए दुआएं करते रहें। इसकी दो शक्लें हैं। एक शक्ल तो ये कि माँ बाप बाहयात हों तो भी दुआ करें, और जब माँ बाप वफात पा चुके हों तो भी दुआ करें। ये सुन्नत है, ये तरीक़ा है नबियों का कि वो अपने माँ बाप के लिए दुआएं करते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी मशहूर हदीस है फरमाया, इज़ा मात अल इंसान इनक़ता अन्हु अमलु इल्ला मिन सदक़तिन जारिया अव इल्मिन युन्तफ़ु बिही अव वलदिन सालिहिन यदउ लहु, कि जब इंसान मर जाता है तो उससे उसके अमल का सिलसिला मुनक़ते हो जाता है। अब ना उसे किसी गुनाह की सज़ा मिलती है और ना ही किसी नेक अमल का उसे सवाब मिलता है, यानी अब उसका अपना कोई अमल नहीं है। हाँ, ये अलग बात है, वो कोई बुरा काम सिखा गया है लोगों को, कोई बुरा काम करके गया है जो अभी भी जारी है, तो उसे उसका गुनाह की सज़ा मिलती है। इसी तरीके से कोई नेक काम कर गया है जिसका जो अभी भी जारी है, सदक़े जारिया करके गया है, तो उसका सवाब उसे मिलता है। कोई इल्म छोड़ कर गया है जिससे लोग फ़ायदा उठा रहे हैं, तो उसका भी उसे सवाब मिलता है। यह वलद सालेह, नेक औलाद छोड़ गया है, नेक औलाद जब भी दुआ करती है तो उसका उसे फ़ायदा पहुंचता है। तो दीनी भाइयों, माँ बाप के बहुत सारे हुकूक हैं, उनमें से चंद एक का आप हजरात के सामने जिक्र किया गया। अल्लाह सुबहान तआला से दुआ है, अल्लाह ताला हम सबों के दिलों में अपने माँ बाप का अदब एहतराम पैदा फरमाए। अल्लाह ताला हमारे दिलों में हमारे माँ बाप का अदब एहतराम पैदा फरमाए। अल्लाह ताला हमें अपने माँ बाप के हुकूक की अदायगी की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमारे माँ बाप पर रहम फरमाए। अल्लाह ताला हम में से जिसके माँ बाप इस दुनिया से जा चुके हैं, रब्बुल आलमीन उन्हें उन पर तो रहम फरमा, रब्बुल आलमीन उनके गुनाहों को बख्श दे, रब्बुल आलमीन उन्हें जन्नत नसीब फरमा। या इलाहा आलमीन, हम तमाम लोगों को जब तक जिंदा रख, ईमान इस्लाम पर जिंदा रख, हमारा खात्मा हो तो ईमान इस्लाम पर खात्मा हो। आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ।